आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं नॉइस वॉच की जो मैंने अपनी नॉइस वॉच मंगाई है न्यू। तो इसके अंदर सबसे पहले हमको 1.38 TFT डिस्प्ले मिलती है, ब्लूटूथ कॉलिंग है इसके अंदर, और 500 नाइट्स ब्राइटनेस इसके अंदर, और SpO2 मॉनिटर, और 24 हार्ट रेट मिलती है। कैलकुलेटर है इसके अंदर, 100+ से ज़्यादा इसके अंदर वॉच फेसेस है, और अप टू 7 डेज़ बैटरी लाइफ है इसकी। 100+ स्पोर्ट्स मोड है इसके अंदर, और वाटरप्रूफ है वॉच ये है, और कॉल, SMS और क्विक रिप्लाई का को ये अवेलेबल अलाउ करती है। तो जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। तो लेट्स अनबॉक्स। सबसे पहले हमको इसके अंदर वॉच मिल जाती है, उसको वॉच निकालते हैं। इस वॉच का लुक वाइज तो काफ़ी प्रीमियम है, और उसके स्ट्रैप्स भी बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं, और बैक से ही कुछ ऐसी है। इसके अंदर हमको मिल जाता है इसकी चार्जिंग केबल की लीड, इसकी कुछ ऐसी है, और फिर इसके अंदर हमको मिल जाता है इसका मेन्यू, नॉइस का मेन्यू मिल जाता है हमको। फिर उसके बाद हमको इसमें इसके स्टिकर्स मिल जाते हैं, ये नॉइस के स्टिकर्स। फिर इसमें हमको मिल जाता है इसका वारंटी कार्ड। We are grateful. We believe that there a noise within each and every one of us, a burning flame that's continually pressure us to do everything possible to follow us passions. Our goal has always been to give you wonderful products with the latest technology that brings out the best in you. We hope you can be enable company in you joy towards making all your dreams come to life. Register your warranty card. वो वारंटी कार्ड है, तो उस वॉच को ऑन करते हैं। नॉइस, तो उसके अंदर हमको 1 2 3 4 इसमें हमको 4 इनबिल्ड वॉच फेसेस मिल जाता है, बाकी आप अपने लगा सकते हैं। और हार्ट रेट है इसके अंदर, ब्लड ऑक्सीजन, स्ट्रेस, स्लीप, वाइट गैजेट, और ये है इसकी एप्लीकेशन है इसके अंदर, कॉल हिस्ट्री है, कॉन्टैक्ट्स है, नॉइस हेल्थ, वर्कआउट इसमें आपको मिल जाते हैं। आउटडोरिंग वर्कआउट है इसमें, रनिंग है, वॉकिंग है, रनिंग, साइकिलिंग, ये सब इसमें मिल जाती है। तो ये कुछ ऐसी है, तो इसको जैसे पहन के देखते हैं। उसके बाद ये कुछ ऐसी बहुत ज़्यादा अच्छी लुक वाइज तो बहुत अच्छी है, बहुत ज़्यादा कूल लग रही है, और अप टू 7 डेज़ बैटरी लाइफ है इसकी, और इसकी जो ये हैं स्ट्रैप्स बहुत ज़्यादा भी अच्छी क्वालिटी के हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिए।